सूखी खांसी, जब हम खांसते हैं तो घर घर की आवाज़ें आती हैं। तो उस सूखी खांसी का इलाज क्या है? 1 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच देसी घी। काली मिर्च को ठीक से भूनकर आग में, तवे पर भूनकर पाउडर बना लें और देसी घी में उसे मिक्स कर लें और दिन भर उसे थोड़ा थोड़ा चाटें। आपकी सूखी खांसी में आराम हो जाएगा। सुबह और शाम 1 गिलास गुनगुने पानी में 1 चम्मच नमक मिलाकर अच्छे से गरारे करने से गले में कष्ट देने वाले कीटाणुओं का नाश होता है और गले में आराम मिलता है। सूखी खांसी होने पर तुलसी, काली मिर्च, लौंग और अदरक, इन चारों के मिश्रण से काढ़ा, हम उसे चाय भी कह सकते हैं, जब भी पिए इस काढ़े को पिए। कौन कौन सी तुलसी वस्तुएं हैं? तुलसी है, काली मिर्च है, लौंग है, अदरक है। यह 4 चीज़ें उबाल के काढ़ा बना के उसका पिए। सूखी खांसी में बहुत आराम मिलता है।